हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Redmi 13C एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी आपके मोबाइल फ़ोन में स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम आती है ना, तो इसके सॉल्यूशन के लिए करना क्या है। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रिबूट करना है। फ़ोन को रिबूट करने के लिए फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपका ये पेज आएगा, इसमें आपको रिबूट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होता है, आपका मोबाइल फ़ोन ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाता है, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाता है। रिबूट करने से ये होता है, हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो प्रॉब्लम जस्ट सॉल्व हो जाती है फोन को रिबूट करने से। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस करना क्या है। देखिए, आपको अपने फोन का स्टेटस बार ये वाला ओपन करना है। इसमें अगर आपका मोबाइल फोन का ब्लूटूथ अगर किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड होगा तो इससे आपके फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आती है, तो आपको ब्लूटूथ को बंद करके रखना है। अगर आपके मोबाइल फोन का एयरप्लेन मोड भी अगर चालू है तो इसे भी आपको बंद करके रखना है। अगर आपका मोबाइल फोन साइलेंट मोड में एक्टिवेट है तो फोन को साइलेंट मोड से हटा के रखना है। ठीक है, तो दोस्तों ये जो स्टेटस बार में मैंने आपको 3 सेटिंग बताई है, इन तीनों में से कोई भी सेटिंग अगर आपकी चालू रहेगी ना, तो इससे आपके फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आती है। तो आपको इन सेटिंग्स को बंद रखना है। इन सेटिंग्स को आपको तब चालू करना है जब आप इनका यूज करेंगे, अदरवाइज इन्हें फालतू के समय बंद करके रखना है। ठीक है ना। अब दोस्तों अगला प्रोसेस यहाँ पे करना क्या है, देखिए आपको अपने मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है, हमारे मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, तो हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ छोटी मोटी कमियां आने लगती है। तो आपके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट है या नहीं, आपको चेक कैसे करना है। सबसे पहले फोन का इंटरनेट चालू कर लेना है। इसके बाद फोन का है ना सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर ये अबाउट फोन के सामने अगर इस तरीके का ये अपडेट का बटन अगर दिखाई देता है तो इसे आपको टैप करके अपने फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, जिससे आपके फोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, अब दोस्तों अगला काम ये करना है कि आपके फोन का जो स्पीकर होता है ना, फोन के स्पीकर को आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है कि फोन के स्पीकर में जो है ना थोड़ी बहुत धूल मिट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण साउंड की प्रॉब्लम आती है। तो आपको अपने मोबाइल फोन के स्पीकर को हल्के हाथों से किसी ब्रश या कॉटन या जैसे भी करके हल्के हाथों से साफ करना है। लेकिन ठीक है ना, ज्यादा दबाव प्रेशर या ताकत नहीं लगानी है स्पीकर के अंदर, नहीं तो इससे मोबाइल फोन का जो स्पीकर है उसके अंदर के जो पार्टिकल्स हैं वो डैमेज हो सकते हैं और फोन का स्पीकर बिल्कुल ही खराब हो सकता है। तो इसलिए आपको हल्के हाथों से साफ करना है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। ठीक है ना, इससे आपके साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। अब दोस्तों अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी अगर काम नहीं करते हैं, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज फोन को रीसेट नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का आप सेटिंग पेज ओपन करिए। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पर सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, रीसेट या फिर फैक्ट्री रीसेट, इन दोनों में से एक लिखना है। तो आपको नीचे की साइड ये फैक्ट्री रीसेट का ऑप्शन शो होगा, इसे टैप करना है। आपका मोबाइल फोन आपको डायरेक्टली फैक्ट्री रीसेट के इस पेज में लाएगा। आपको नीचे की साइड ये इरेज ऑल डेटा का ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका मोबाइल फोन रीसेट हो जाएगा और आपके फोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद ही आपको अपने फोन को रीसेट करना है। ठीक है, तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज करने हैं, इससे आपके फोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज करने के बाद भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आपको करना क्या है। देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फोन का जो सर्विस सेंटर होगा ना, अपने फोन के सर्विस सेंटर चले जाना है, अपना फोन वहां पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से आपकी साउंड की प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन बताए हैं वो मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। अगर मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी के कारण आपकी ये प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, अदरवाइज आपको अपने मोबाइल फोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा। ठीक है।